ये लड़की कोल्ड ड्रिंक पी रही है। तभी लड़की को नींद आती है और ये सोने चली जाती है। तभी ये लड़का यहाँ आ जाता और पूरा कोल्ड ड्रिंक को पीकर खत्म कर देता है और कोल्ड ड्रिंक की बोतल को दबाकर डस्टबिन में डाल देता है। पर अब इस लड़के को लड़की के उठने से पहले कोल्ड ड्रिंक तैयार करना होगा। तो अब ये लड़का एक दूसरी कोल्ड ड्रिंक के डिब्बा को निकाल लेता है। फिर डिब्बा का कलर निकालकर इसमें पहले वाला कोल्ड ड्रिंक जैसा कलर कर देता है। अब कुछ काला बीज लेता है, उसमें पानी डालकर थोड़ी चीनी डालकर उबाल लेता है। अब इसको ठंडा करके थोड़ा गैस डाल देता है और कोल्ड ड्रिंक के डिब्बा में डालकर वहीं पर रख देता है। आगे जो हुआ वो देखने से पहले कमेंट में अपना प्यारा नाम लिखकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। लास्ट में जब ये लड़की कोल्ड ड्रिंक को टेस्ट करती है तो इसे भी इसका स्वाद पसंद आता है।